ਪੂਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗਿਆ ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹਜੇ ਕੋਈ ਰੋਟੀ ਪਾਣੀ ਦਾ ਸਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਤੜਕੇ ਤੋਂ ਉੱਠ ਕੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਆ 4 ਵਜੇ ਦੇ ना पहला जिन्ना गमला रहा ना ही तौड़ा रहा बस एक ये भी बड़ा घट गया चाहे घरुंडियां दा चाहे चक्रियां दा घरुआं दा पहला वांगू ये घट गया मेहनत करन लग फिर भी अगला कह दिंदा भी मिट्टी है मिट्टी नाल मिट्टी हो के फिर सानू तैयार करने पैंदे ने स्टील दे ला लांगे प्लास्टिक दे डब्बे ला लांगे ये तां मिट्टी ही है रोशनियों का त्यौहार कहा जाने वाला दिवाली का त्यौहार हर एक दे घर दे विच रोशनी लेके आउंदा गा भावें वह अमीर होवे भावें वह गरीब होवे क्योंकि जिस दिन दिवाली हुंदी आ तां हर एक दे घर दे विच जिहड़े दीवे आ वह जगदे आगे हर एक जिहड़ा व्यक्ति हैगा वह जिहड़ी अपनी जिहड़ी जिहड़ी आस्था हैगी हैना वह पूरी करदा हैगा तां तुहानूं दस दिआं कि तुहाडे घरां दे विच जिहड़े दीवे जगदे आ जिहड़े तुहाडे घर नूं रोशन करदे आ भावें वह जिहड़े धार्मिक चिन्ह ने जिन्हों असीं घरुंडी कह दिंदे आ वह किस तरह बनदियां ने किस तरह जिहड़े तुहाडे जिहड़े कुजे ने मिट्टी दे बर्तन ने जिहड़े भी इस त्यौहार दे विच वरते जांदे नेगे वह किहड़े घरां दे विच तैयार हुंदे ने ते किन्ना हत्थां राहीं वह बणदे ने किस तरह इह त्यौहार दे राहीं इन्हां जिहड़ा घरां दी इक साल दी जिहड़ी पूरी रोटी हैगी उस त्यौहार दे उप्पर टिकी हुंदी आ तुहानूं तस्वीरां दिखाउंदे आ कि किस तरह जिहड़ी क्योंकि दिवाली दे त्यौहार दे विच कुझ ही दिन रह चुके ने ते जिहड़ा सीजन है वह बिल्कुल पीक ते हैगा तां जिहड़ियां घरुंडियां तुसीं देख रहे हो पईआं किस तरह जिहड़ा मिट्टी दे नाल तैयार होईआं ने तां इस तों बाद जिहड़ा इहदे उप्पर जिहड़ा रंग दा कम है वह हो रिहा हैगा किस तरह इह इस तों बाद रंग हो के किस तरह तैयार हो जांदी है ਤਾਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅਸੀਂ ਇਸ ਇੱਕ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਹਾਂ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਪੂਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈਗਾ ਗੁਲਕ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਗੁਲਕ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਤੁਸੀਂ ਤਸਵੀਰਾਂ 'ਚ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿੱਥੋਂ ਵੀ ਕਿਤੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਦਰਾਰ ਹੈ ਜਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਹੈਗਾ ਉਹਨੂੰ ਪੋਲਿਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਫਿਰ ਉਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਰੰਗ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਰੰਗ ਨੇ ਤਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਪੈਕਿੰਗ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ छोटे छोटे दीवे नेगे जे च भावें वह जिहड़ा चकोणा जिहड़ा दीवा हैगा चार खुंजां वाला दीवा हैगा वह होवे भावें जिहड़े वड्डे दीवे ने छोटे दीवे ने छोटियां छोटियां जिहड़ियां झकरियां असीं कह दिंदे आगे वह जिहड़ियां रंग दे नाल जिहड़ियां तैयार करके पैकिंग हो रही ने क्योंकि अक्सर ही असीं देखदे हां कि जिहड़ा रेहड़ी दे उप्पर जिहड़ा दीवे वेचण वाले नेगे असीं अक्सर उहनां नाल कई वारी लैण देण दे मामले च मुल भाव करन लग जांदे आ तां असीं ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਆ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ ਸਾਲ ਇਸੇ ਆਸ ਤੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਕਦੋਂ ਦੀਵਾਲੀ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਆਵੇਗਾ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਰੋਜ਼ੀ ਰੋਟੀ ਦਾ ਸਾਧਨ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਇਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਉੱਪਰ ਟਿਕਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈਗਾ ਇੱਥੇ ਮਾਤਾ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਗੁਲਕ ਤਿਆਰ ਕਰ ਰਹੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ ਮਾਤਾ ਜੀ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋਗੇ ਕਿ ਸੀਜ਼ਨ ਹੁਣ ਪੀਕ 'ਤੇ ਹੈਗਾ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਸਮਾਨ ਵਿਕ ਚੁੱਕਿਆ ਹੁਣ ਤੱਕ ਅਜੇ ਤਾਂ ਕਰੂਆ ਚੱਕਰੀ ਜਣੀ ਵਿੱਚ ਬਾਕੀ ਤਾਂ ਦੀਵਾਲੀ ਦਾ ਸਾਰਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੁਣ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਆ ਹੁਣ ਟੁੱਟ ਪੁੱਜੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਜੋੜ ਜਪੋੜ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਸਾਂ ਰਿਪੇਅਰਿੰਗ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਉਹ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਜੇ ਦੋ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਚਾਰ ਦਿਨ ਰਹਿ ਗਏ ਦੀਵਾਲੀ 'ਚ ਅਤੇ ਆ ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਥੋੜ੍ਹੇ ਅੱਗੇ ਲੱਗੇ ਪਏ ਹਾਂ ਪੂਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗਿਆ ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹਜੇ ਕੋਈ ਰੋਟੀ ਪਾਣੀ ਦਾ ਸਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਤੜਕੇ ਤੋਂ ਉੱਠ ਕੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਆ 4 ਵਜੇ ਦੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨ ਲੱਗ ਫਿਰ ਵੀ ਅਗਲਾ ਕਹਿ ਦਿੰਦਾ ਵੀ ਮਿੱਟੀ ਹੈ ਮਿੱਟੀ ਨਾਲ ਮਿੱਟੀ ਹੋ ਕੇ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕਰਨੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੈਗਾ ਕਿ ਅਕਸਰ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਚਾਈਨਾ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਚਾਹੇ ਉਹ ਲੜੀਆਂ ਹੋਣ ਚਾਹੇ ਉਹ ਦੀਵੇ ਹੋਣ ਉਹ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਿਕ ਆ ਗਏ ਨੇ ਲੋਕ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਕਸਰ ਆਕਰਸ਼ਿਤ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਆ ਉਹ 'ਤੇ ਅਸਰ ਪੈਂਦਾ ਹਾਂਜੀ ਪੈਂਦਾ ਅਸਰ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਪੈ ਰਿਹਾ ਅਸਰ ਤਾਂ ਤਾਂਹੀਓ ਹੁਣ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਨਾਲੋਂ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਗਿਆ ਇਹ ਤਾਂ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਸਾਲ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਰੋਜ਼ੀ ਰੋਟੀ ਆ ਘਰ ਦੀ ਉਹ ਇਸੇ ਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਇਸੇ ਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਹੀ ਹੈ ਜੀ ਇਹ ਹੁਣ ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਤਿਆਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਦੇਖਾਂ ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਲੱਗ ਜੂ ਉਨਾ ਕੁ ਕੇ ਮਿਹਨਤ ਲੱਗੇ ਪਏ ਆ ਪੱਠੇ ਪਾ ਕੇ ਆਏ ਹੁਣ ਦੀਵਿਆਂ ਦੀ ਤਿਆਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦੀ ਆ ਪੂਰਾ ਫਿਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿੱਥੋਂ ਮਿੱਟੀ ਲੈਨੇ ਹੋ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫਿਰ ਇਹ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦਾ ਪੂਰਾ ਮਿੱਟੀ ਟਰਾਲੀ ਵਾਲੇ ਸਿੱਟ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜੀ ਦੂਰੋਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈਗੀ ਆ ਮਹਿੰਗੀ ਮਿੱਟੀ ਹੈ 5-6 ਹਜ਼ਾਰ ਦੀ ਟਰਾਲੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪਾਥੀ ਆ ਉਹ 5 ਰੁਪਏ ਦੀ ਇੱਕ ਦਿੰਦੇ ਨੇ
वो लिया के पहला सुकाने फिर उन्होंने कुटते हैं, कुट के फिर पानी च पाने फिर असी उन्होंने छाण के बा दें फिर बहर क्ढ के फिर करड़ी करके फिर लत्तां नाल गुन्न के फिर असी तैयार करते हैं, फिर चकते चढ़ती है। फिर जिहड़ी तुसीं चीज़ तैयार करते हो चार पैसे बच जाते हैं? बस बस ए भी रोजी रोटी चली जाती है, बच्चे तो कहदी हूँ तुम देखी जाने, देखो कि टुट भिजिया पे पट्ठी जो बहुत नुकसान निकलता है। अक्सर असं देखे जिमें गल करिए भी लोग कहें भी तो मिट्टी की है मोल भाव करते हैं तो बड़िया चीज़ा खरीद लगे, लोग गड्डिया खरीद लगे नहीं करते नहीं करते गए। इस हूँ आ करूंडी है आ 100-120 रुपये की बिकूगी, फिर भी कहेंगे बहुत ज्यादा ने, तो हूँ तुम मेहनत देख ही रहे हो साड़ी कि मेहनत हो रही है। असं इस तरह गल करते हैं क्योंकि जो दिवाली की गल करिए हर घर के रोशनी लैके आने वाला त्यौहार हैगा, हर कोई अपने घर के दीवे बालदा हैगा, तो छोटिया छोटिया चीज़ा पिछे जिहड़ा असं अक्सर गल्लां इदां दीआं करन लग जांदे आ वी नहीं महंगा हैगा सस्ता कर दिओ, तां तुहाडे वल वी देखना चाहिए लोगों ने क्योंकि तुहाडे घर का जिहड़ा गुजारा हैगा वो इसे दे सिर ती चलदा। हाँ जी ये तो हैगा इसे दे, हुण करिए कि बस फिर लोग अल्ला कह दिंदा स्टील दे लै लांगे प्लास्टिक दे डब्बे लै लांगे, ये तो मिट्टी ही है। हाँ जी मिट्टी की गल करिए तो मिट्टी का भी तो दौर दोबारा आ गया ना, अक्सर लोग हूँ जिहड़ा मिट्टी के जिहड़े भांड्यां दे विच जिहड़ा चाह पीना पसंद करते हैं। हाँ जी करते तो है हूँ थोड़े थोड़े लग गए पहलां नालों जणी, हूँ पहलां नालों फर्क पै गया थोड़ा थोड़ा, हूँ तोड़े भी खरीदन लग गए जणी। की चीज़ां तैयार कर रहे हो तुसीं हुण घर दे विच? असीं इह गोलक है दीवे ने करूंडी है यह तैयार करे, बाकी करूआ चक्री। ज़्यादा की बिक रहा है? ज़्यादा तो बस हूँ कि असीं थोड़े तो हूँ जणी बंद कर रखे ने, अस तो यही करते निक्का मोटा जिहा समान कि वो बालन नहीं मिलता गा मिट्टी वो बहुत महंगी है। घड़े घड़िया का तुम देख रहे हो भी घड़िया का दौर है जो खत्म हो चुका है? हाँ जी पहले नाल तो बहुत फर्क पै गया, लोग वाटर कूलर लिया ने फ्रिजा हो गई ये करके हूँ इन्हें बहुत दीवे ही बचे जेकर गल करिए दीवे बचे ने, दीवे हो गए माड़े मोटे जै कोई करूगा चक्कर जिन्हें दो लेने वो एक ही लेंदा, अगला कहें एक स्टील का ला लेंगे एक मिट्टी का ला लें। सो ये वड्डी गल है क्योंकि अक्सर असी देखिया कि जिहड़ा स्टील का इस तरह के जिहड़े करूए ने भावें वह झक्करियां होण कोई भी चीज़ हैगी असी वो दौर आ चुक्या गा कि लोग उधर वालों वध तरजीह दिंदे आ, पर इधर भी देखना चाहिए क्योंकि साडियां ट्रेडिशनल चीज़ां ने कदे भी जिहड़ी स्टील ते प्लास्टिक आ वो इहदा जिहड़ा रूप नहीं लै सकदी। बजुर्ग ने जिहड़े इत्थे पैकिंग कर रहे ने, बजुर्ग किवें देखदे होंगे कि मिट्टी नाल भी तुहाडे जिहड़े हत्थ है लिबड़े हो चुके क्योंकि सवेर दा ही टाइम हैगा, कदों तों फिर लग जांदे होंगे? ये जी असी मिट्टी नाल हत्थ तां लिबड़े रहिंदे ने, उधरों चक्क दा काम करके आए हैं, कुछ दीवे छोटा मोटा माल जिहड़ा घटिया होया वह बना के आए हैं, फिर ये इधर तो यह हो गया भी ये पेंट वाला माल जिहड़ा है इहनू पैकिंग कर दिए तो इहदे उत्ते गर्दा ना पवे। ठीक है। हाँ जी हाँ जी। किन्ने क पैसे बच जाते हैं सारे काम चो? पैसे तो जी ये वैसे कि रोजी रोटी वाली गल है जी, कोई पैसे बचने बचाने वाली गल कुछ नहीं हैगी क्योंकि मिट्टी बड़ी महंगी है, पाथियां बहुत महंगी ने, होर बहुत कुछ महंगा जी, जिहड़ा कि जिहदे नाल असीं मतलब पकाउने आ जां कुछ होर चीज़ां बन्नी होगी जिहड़ा इन्हां ते कोई कच्चा ते रंग करदे आ वह चीज़ां बहुत महंगीआं ने, ते गुजारे वाली गल है जी, बेरोज़गारी वाला वध गया क्योंकि ना पहला जिन्ना गमला रहा ना ही तौड़ा रहा, बस एक ये भी बड़ा घट गया चाहे करूंडियां दा चाहे चक्करियां दा घरुआं दा पहला वांगू ये घट गया। पर जदों तुसी बाहर बेचण जांदे होंगे लगता भी गाहक जिहड़े पहला नालों घट रहे ने वध रहे ने, या किहड़ी चीज़ वल है जिहड़ा तुहाडा गाहक है जा रहा है? गाहक तो हुण जिवें चाइना वाले ने उधर चलिया गया साडा गला घट जा रहा है। असी इस बार भी देखिया कि चाइना का एक दीवा आएगा जिहड़ा भी पानी पाओ तुसीं इलैक्ट्रॉनिक इदां ही चल पैंदा, लोग उधर भी जा रहे होणगे ज़्यादातर भी क्योंकि उहदा तेल भी नहीं पैंदा। हाँ जी हाँ जी हाँ जी इन्हां तो ही है असल दे विच कोई जे हुण आपां इह सोचिए भी दिवाली तां दीवे दे दीवे जे विच ही तेल पा के जगाए जांदे सी किसी समें तां, पर हुण जिहड़ा होर पासे वध गया उह नहीं लगदा भी ठीक नहीं है, उह रवायती सभ्याचार सी साडा क्योंकि सभ्याचार जिहड़ा छड्डी जा रहे ने उह। सो ये चीज़ वड्डी एक मैसेज है क्योंकि जिहड़ा साडा जिहड़ा रवायती सभ्याचार सीगा इस तरह मिट्टी के बर्तन खरीदना क्योंकि पहला जिहड़ा घरां दे विच ज़्यादातर घड़ियां की वरतों हुंदी सी मिट्टी के भांड्यां की वरतों हुंदी सी वो लगातार खत्म हुंदी जांदी आ, पर हुण जिहड़े जिहड़े बचे सीगे दीवे बचे सीगे त्यौहारां दे टाइम जिहड़े घरां दे विच यूज़ हुंदे सी करूंडियां हुंदियां सी, पर उहदे विच भी हुण जेकर गल करिए तां आर्टिफिशियल चीज़ां ने लगातार जगह लैंदियां जा रहियां ने, ते किते ना किते जिहड़े लोग घरां दे विच अपनी रोज़ी रोटी जिन्हां दी इस काम दे उपरों चलदी सी तां उहदे लई इक वड्डा खतरा हैगा। इस जिहड़ा खबर राहीं भी असीं लोकां नूं इही मैसेज देना चाहांगे कि जिहड़ा साडियां रवायती चीज़ां ने उहनां नूं नहीं छड्डणा चाहीदा तां जो जिहड़े किन्ने ही लोग नेगे जिन्हां दी रोज़ दी रोज़ी रोटी हैगी उह इस काम तों चलदी हैगी। समर न्यूज़ देख रहे हो तुसीं, मैं कुलवीर सिंह संगरूर।